अस्सलाम वालेकुम। ये एलसीडी है छोटी। हम चाहते हैं छोटी एलसीडी का डिस्प्ले बड़ी एलसीडी पे आ जाए। ये हमने इसके कनेक्शन किए हुए हैं यहाँ पे, और ये हम पावर सप्लाई की केबल अब लगा रहे हैं। ये एलसीडी में ये पावर सप्लाई की केबल है, ये देखें पावर सप्लाई की केबल हम इस पर लगा रहे हैं। ये लगा दी हमने। अब इसके साथ हम लगाएंगे HDMI to VGA। ये केबल भी देख लें आप, ये VGA to HDMI। अब हम ये कनेक्ट करेंगे, ये देखें ये देखें कोशिश कर रहे हैं कनेक्ट करने की, इंशाल्लाह हो जाएगा। ये देखें ये भी कनेक्ट हो गया। अब दोनों चीज़ें, ये दो चीज़ें कनेक्ट हो गई, ये पावर सप्लाई तीसरी चीज़ कनेक्ट हो गई। अब हम इसमें HDMI में लगाएंगे। ये देखिए आपको दिखाते हैं, ये HDMI पोर्ट है, ये रहा। ये लग रहा है इसके अंदर लग गया। अभी कनेक्ट करेंगे, हम आपको दोबारा देखेंगे। शुक्रिया।